काश्तकार भाई और वर्द सर्दी की एक और तगड़ी लहर के लिए तैयार हो जाएं। आइए चलते हैं, आपको बताते हैं कि महकमा मौसमियात और पैरामीटर्स के मुताबिक जो है आइंदा 24 घंटे के दरमियान मुल्क के जो बलाई इलाके हैं, शुमाल इलाकाजात हैं, वहाँ पर गरज चमक के साथ बारिश और बर्फबारी का अलर्ट है। तो आइए चलते हैं, आपको बताते हैं कि जुम्मे वाले रोज़ यानी कि आइंदा 24 घंटे की ताज़ा मौसमी सूरत कैसी रहने का इम्कान है। आपको बता दें कि 24 घंटे के दरमियान यानी जुमेरात और जुम्मे की जो दरमियानी शब है, बादलों का सिलसिला जो है मुल्क में दाखिल होगा, जिससे जुम्मे वाला रोज़ जो है तकरीबन पाकिस्तान के जो तकरीबन 80 से 70% जो एरियाज़ हैं वहाँ पर बादल मौजूद होंगे। यानी सर्द लहरें चलने के साथ जो है सर्दी में इजाफा हो जाएगा। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है शदीद धुंध का डेरा होगा। उसके साथ साथ जो है शुमाला का जहाज जो है वहाँ पर बर्फबारी और बारिश का अलर्ट है। तो जिसकी वजह से मैदानी इलाकों में सर्दी की शिदत में इजाफा होगा। तो आइए चलते हैं, इसकी तफसील आपको बताते हैं कि किन इलाकों में जो है बारिश और बर्फबारी का अलर्ट है। काश्तकार भाइयों, आपको बता दें कि जुम्मे वाले रोज़ शुमाला का जात, इसमें गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हैं, चित्राल दी स्वात मंगूरा के इलाके हैं, यहाँ पर गरज चमक के साथ बारिश और बर्फबारी का अलर्ट है। उसके अलावा मुजफ्फराबाद, मरी, इस्लामाबाद, पिंडी, गुजरखां, जेलम तक, जो चकवाल, पठवार के इलाकों तक जो है हल्की बारिश और तेज़ हवाएं चल सकती हैं। उसके साथ साथ पेशावर, पारा चनार के इलाके जो हैं यहाँ पर भी जो है बारिश का अलर्ट है। तो इस तमाम सिलसिले की जो कड़ी है, ये हफ्ते वाले दिन भी ये सिलसिला जारी रहेगा। यानी 16 से 18 के दरमियान 16 तारीख से लेकर 18 जुम्मे, हफ्ते और इतवार वाले दिन जो है वक्फी हिस्से शुमाल इलाकाजात में जो है बारिश और बर्फबारी का अलर्ट रहेगा। आपको बता दें कि इसकी वजह से जो है मुल्क के दीगर इलाकों में सर्दी की शिदत में इजाफा होगा। उसके बाद आपको बता दें कि अगले हफ्ते जो है 20 तारीख से लेकर 25-26 तारीख तक जो है एक तगड़ा बारिश स्पेल जो है वो एक्टिव होने जा रहा है, जिसकी वजह से खास तौर पर जो है अगले जुमेरात और जुम्मे को जो है मुल्क के तकरीबन 70 से 80% जो इलाके हैं वहाँ पर गरज चमक के साथ बारिश का अलर्ट है। पंजाब में जो है जमकर बारिश का इम्कान है। बलूचिस्तान में, सूबा सिंध में, केपी के इलाका जात में जो है 22 से 23 के दरमियान जो है अच्छी बारिश का इम्कान है। मजीद अपडेट आपको दे देंगे, लेकिन आपको बता दें कि मजीद एक सर्दी की लहर और धुंध के लिए तैयार रहें। रात के वक्त जो है पिछले काफ़ी दिनों से जो है कोहरा भी पड़ रहा है, जिसकी फसलें मुतासर हो रही हैं। तो काश्तकार अपनी फसलों के लिए एंटी फ्रॉस्ट स्प्रे का भी इंतजाम करके रखें। तो आपको बताया गया है कि आइंदा 24 घंटे के दरमियान मुल्क के बलाई इलाकों में बर्फबारी और बारिश का अलर्ट है। शुक्रिया जी।